तो आप ऐसे पक्षी को जानते हो जो कभी आज तक पेड़ पर नहीं बैठा? और क्या आपने ऐसे गांव के बारे में जानते हो जहाँ की औरतें अपनी पूरी जिंदगी में एक बार नहाती है? तो चलिए आज मैं आपको बताता हूँ। नंबर 3, पूरी दुनिया में पक्षियों की ही कुछ ऐसी प्रजातियां हैं जो जहरीली है, पर उनमें से सबसे ज्यादा जहरीली वुडेड पिटो हुई है। वो इतनी ज्यादा जहरीली है कि वो अगर आपको काट ले तो आपका मरना तय है। नंबर 2, पूरी दुनिया में ये टिटोरी नाम का पक्षी है जो चलता भी है, उड़ता भी है, लेकिन पेड़ पर कभी नहीं बैठता। नंबर 1, साउथ अफ्रीका की ये हिम्बा जनजाति की औरतें जो अपनी पूरी जिंदगी में एक बार नहाती है, अफ्रीका में कई हजारों साल पुरानी रीति रिवाजों का पालन करती है।